मोबाइल रिपेयरिंग करना खतरों से खेलना एक ही बात है, क्योंकि जब से मैंने मोबाइल रिपेयरिंग करना शुरू किया है तब से मैंने एक चीज को गौर किया है कि जब भी कस्टमर आपके पास कोई फोन लेके आते हैं बनवाने के लिए और आपको उन्होंने फोन दे दिया, आपने उसको बनाया, 5-10 मिनट का समय लगा, जो भी फॉल्ट था आपने सही किया और उनसे आपने उसका जेन्युइन प्राइस चार्ज किया, उनके सामने ही बनाया और आपने उनसे 200-300-400 जो भी चार्ज लगा आपने उनसे चार्ज कर लिया। अब होगा क्या कि कस्टमर आपको वो पैसा देना ही नहीं चाहेगा, उनको लगेगा कि बहुत ज्यादा ले रहा है, भैया 200 ले लो, भैया 300 ले लो, या फिर भैया बहुत ज्यादा ले रहे हो। मतलब कहने का मतलब है कि आप उनके सामने अगर सही काम करके सही प्राइस लोगे तो उनको बिल्कुल देना एकदम, मतलब उनको लगेगा कि बहुत